Slam for kids, for kids. Oh, bachon. Slam for kids, for kids. Oh, bachon. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ایک بار پھر حاضر ہیں پروگرام میں پروگرام کا نام ہے اسلام فور کڈس جی ہاں اسلام فور کڈس پروگرام شروع ہو چکا ہے اس پروگرام میں دو بہت ہی پیارے سیگمنٹ ہوتے ہیں جس سے ہم پہلے سیگمنٹ سے قرآن پاک کو درست انداز کے ساتھ مخارج کے ساتھ پڑھنا سیکھتے ہیں اور دوسرے سیگمنٹ میں نعت خوانی کا سلسلہ کیا جاتا ہے مقابلہ بھی کیا جاتا ہے نعت خوانوں کے درمیان آج بھی ماشاء اللہ ہمارے ساتھ نعت خواں بھی موجود ہیں تو ان شاء اللہ ان سے نعتیں بھی سنیں گے اور مقابلہ بھی ان کے درمیان ان شاء اللہ کروائیں گے اور اس کے علاوہ بچے ہمارے ساتھ موجود ہیں بچے کیا کرتے ہیں بیٹھے رہتے ہیں صرف کیا کرتے ہیں قواعد بتاتے ہیں قواعد بتاتے ہیں ماشاء اللہ قاری صاحب جو سوالات کرتے ہیں بچے ان سوالات کے جوابات دیتے ہیں اور مخارج بتاتے ہیں قواعد وغیرہ بتاتے ہیں جی پیارے بچے اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین آج بھی آپ نے آخر تک ہمارے پروگرام اسلام فور کڈس میں ہمارے ساتھ ساتھ رہنا تاکہ آپ کو بہت ساری معلومات سیکھنے کو ملے آپ کو انشاءاللہ بہت کچھ آج نیا سیکھنے کو ملے گا اللہ پاک کی رحمت سے پیارے بچوں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بروز قیامت لوگوں میں سے میرے قریب تر وہ ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک پڑے ہوں گے سبحان اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جی پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین درود پاک کی ہم نے فضیلت سن لی ہے اب آگے کی جانب بڑھتے ہیں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین کو آج کا سوال دیتے ہیں آج کا سوال بہت ہی آسان سوال ہے سوال تو آسان نہیں ہے جواب اس کا آسان ہے سوال ہے کس نبی علیہ السلام نے چاند کے دو ٹکڑے کیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کس نبی علیہ السلام نے چاند کے دو ٹکڑے کیے چاند دیکھتے نا آسمان پہ تو کس نبی علیہ السلام نے چاند کے دو ٹکڑے کیے جی آپ بتائیں نام کیا ہے آپ کا عبد المنان جی عبد المنان بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کے دو ٹکڑے کیے یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا معجزہ ہے کیا ہے معجزہ جی ہاں پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سوال بھی دے دیا ہے جواب بھی اس کا بتا دیا ہے اور آسان سوال ہے آسان اس کا جواب ہے جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین آئیے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں سیگمنٹ کا نام ہے مدرسۃ المدینہ آن لائن اسلام فور کڈس جی پیارے بچوں سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے ہمارا پہلا سیگمنٹ کا نام ہے مدرسۃ المدینہ آن لائن جی آئیے قاری صاحب کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے کون کون سے مرحلے ہوں گے اور کس آیت کے بارے میں کس آیت کو آج انشاءاللہ ہم پڑھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں قاری صاحب الحمدللہ رب العالمین علی کل حال آپ کیسے ہیں پیارے نحال بھائی اللہ رب العالمین علی کل حال جی قاری صاحب جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین آپ سب کو بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیف حالکم الحمدللہ رب العالمین علی کل حال جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین ایک بار پھر حاضر ہوئے مدرسۃ المدینہ آن لائن جو اسلام فار کڈس کا بڑا ہی پیارا سیگمنٹ ہے قرآن پاک کو تجوید و قرآت کے مطابق پڑھایا جاتا ہے سکھایا جاتا ہے سمجھایا جاتا ہے قواعد وغیرہ یاد کیے کرائے جاتے ہیں ساتھ ساتھ حدر اور ترتیل کی مشق کرائی جاتی ہے اور پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین قرآن پاک جب پڑھنا ہے تجوید کے مطابق پڑھنا ہے اور تجوید کہتے ہیں ہر حرف کو اس کے صحیح مخرج اور تمام صفات کے ساتھ ادا کرنا یہ تجوید کے آتا ہے تجوید کے لغوی معنی ہیں کیا ہیں ہم جانتے ہیں ہمارے دانیال بھائی سے دانیال بھائی تجوید کے لغوی معنی کیا ہیں اچھا کرنا عمدہ کرنا بنانا سوارنا
और माशाल्लाह आपने बहुत सारे बता दिए, अच्छा करना, उम्दा करना, संवारना, बनाना, निखारना, माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे दानियाल भाई को याद है। प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला का पाक कलाम है, इसे जब पढ़ना है तजवीद व किरात के मुताबिक पढ़ना है, बग़ैर तजवीद के कुरान पाक नहीं पढ़ना। अल्लामा जज़री रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, वल अख़्ज़ु बित्तजवीद हतमुल लाज़िम मन लम युजव्विद अल क़ुरआन आसिम, कि इल्मे तजवीद का सीखना ये नहायत ज़रूरी है। जो कुरान पाक को तजवीद से न पढ़े गुनाहगार है। तो कुरान पाक को पढ़ना ही तजवीद से, लिअन्नहु बिल इलाहु अनज़ला वहा कदा मिन्हु इलैना वसला, इसलिए कि माबूद बरहक ने अल्लाह तबारक व ताल ने कुरान पाक को तजवीद के साथ नाजिल फरमाया और इससे इसी तरह से हम तक पहुँचाए। तो तजवीद के साथ नाजिल हुआ, तजवीद के साथ ही पहुँचा और तजवीद के साथ ही पढ़ने का हुक्म भी है। और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बु अन युक्रा अल-कुरान कमा उन्ज़िला, कि बेशक अल्लाह तबारक व ताला इस बात को पसंद फरमाता है कुरान पाक इसी तरह पढ़ा जाए जिस तरह नाजिल किया गया है, और नाजिल जो हुआ है वो तजवीद के साथ नाजिल हुआ है। तो प्यारे बच्चों और मदी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरह यासीन की आयत नंबर 78, कौन सी आयत है आज 78, और उर्दू में क्या है दानियाल भाई? चले आप बता दें, 78वीं आयत है, माशाल्लाह 78 आयत है। तो आज इस आयत को तवज्जो के साथ, पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनना, दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझना, तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना, और चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना, और पांचवा और आखिरी मरहला होता है तवज्जो के साथ हदर और तरतील के साथ पढ़ना। तो पढ़ते हैं हदर की तरफ, पहले मरले की तरफ, क्योंकि पहला मरला होता है हदर में पढ़ने का, आखिरी मरला होता है हदर में भी तरतील में भी। तो आइए कुरान पाक को हदर में, इस आयत मुबारका को यानी सूरह यासीन की आयत नंबर 78 को समात फरमाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم سبحان الله ما شاء الله جی پیارے بچوں بدری چل ناظرین پہلا مرحلہ اختتام تک پہنچا پہلے مرحلے کا نام تھا तवज्जो के साथ हमने कुरान पाक की इस आयत को, सूरह यासीन की इस आयत को हमने तवज्जो के साथ सुन लिया है। अब अगले मरहले की तरफ बढ़ेंगे और अगले मरहले का नाम है तवज्जो के साथ समझना, तवज्जो के साथ पढ़ेंगे भी, तवज्जो के साथ समझेंगे भी। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मंदी चैनल के नाज़रीन, आइए अब बढ़ते हैं तवज्जो के साथ समझने की जानिब, मगर एक मरतबा इसको हम दोहरा भी लेते हैं, पढ़ भी लेते हैं, फिर इसका समझने की कोशिश करेंगे, इसके कवायद, इसके मखारिज जो है वो भी हम सीखने की कोशिश करेंगे। तो मिलकर पढ़िएगा एक आवाज़ के साथ, बुलंद आवाज़ के साथ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ اور تھوڑا غنہ کریں گے تو ایک الف تھوڑا لمبا ہو جائے گا وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم ما شاء الله تو یہاں پر بھی ایک علی کا غنہ ہوگا تو یہاں ہم نے غنہ کرنا ہے قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم माशाल्लाह माशाल्लाह।
आयत को कोशिश की अच्छे तरीके से पढ़ने की, और कोशिश करनी है, बार बार दोहराना है, बार बार रिपीट करना है। जब बार बार पढ़ते हैं, दोहराते रहते हैं, तो फिर उस पढ़ने में एक ख़ास जो है मिठास पैदा होना शुरू हो जाती है। तो इसलिए बाज़ मरतबा बच्चे समझते हैं हम तो पढ़ रहे हैं मगर वैसा नहीं हो रहा जैसा पढ़ना चाहिए। तो भाई बार बार पढ़ेंगे, बार बार दोहराएंगे, तो फिर जो है एक वक्त आएगा उसके पढ़ने में ख़ास मिठास पैदा हो जाएगी। तो आइए बढ़ते हैं अब इसके कवायद की तरफ, इसके मखारिज की तरफ। इस आयत में कौन से मखारिज हैं, कौन से कवायद हैं? तैयार हैं आप? आज मुकाबला हो जाए। टीम ए रेडी है? टीम ए में है साइम भाई और मोहम्मद मुज़म्मिल भाई, और टीम बी में है मोहम्मद मन्नान भाई और मोहम्मद हसनैन भाई, और टीम सी में है अकेले दानियाल भाई। आप दानियाल भाई अकेले मुकाबले के लिए तैयार हैं इनके साथ? देख लें ये दो दो हैं और आप अकेले हैं। तैयार हैं? रेडी हैं? चलें हमारे सैयद निहाल भाई जो है वो जज करेंगे कि किसके कितने पॉइंट हुए हैं और आज का मुकाबला कौन जीता है, ये भी अनाउंस जो है इंशाल्लाह हमारे सैयद निहाल करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं पहले हर्फ की तरफ। वाव का मखरज बताने जा रहे हैं टीम ए से। टीम होंठों की गोलाई से, होंठों की गोलाई से अदा होता है वाव। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कौन से हरूफ से ताल्लुक रखता है सैयद अपने मुज़म्मिल भाई, ये बताइए कौन से हरूफ से ताल्लुक है? हरूफ़े शफ़विया। हरूफ़े शफ़विया में से माशाल्लाह जबरदस्त जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब टीम बी बताएगी दाद का मखरज क्या है, बताइए। कौन बताएंगे? हसनैन भाई बताएंगे, बताइए। जबान की करवट और ऊपर वाले दांतों की जड़ से। जी जबान की करवट और ऊपर वाले दांतों की जड़ से, ऊपर वाली दांतों मसूड़ों की जड़ से। आप क्या कह रहे हैं मन्नान भाई? जबान की करवट और ऊपर वाले मसूड़ों की जड़ से। जबान की करवट और ऊपर के मसूड़ों की जड़ से, ये जी। आप क्या कह रहे हैं दानियाल भाई, आप बताइए जवाब। जबान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़ से। ऊपर की दाढ़ों की जड़, सारे दांत तो नहीं यूज कर सकते, कोई खास चीज होंगी, कौन से दाढ़ होंगी, दांत होंगी। तो दानियाल भाई का जवाब दुरुस्त हो गया है, सुभान अल्लाह। टीम से गलती हो गई है, टीम बी को नंबर नहीं मिलेंगे, ये नंबर चले गए दानियाल भाई की तरफ। अब दानियाल भाई से अपना सवाल। जी दानियाल भाई, बौद के अंदर कौन सी सिफात पाई जा रही है? बौद बतानी थी जी, एक बात बतानी थी जी, एक बात बताना चाह रहे हैं। क्या? वो पिछली आयत से जब मिलाकर पढ़ेंगे तो वाव वाव में वो होगा इदगाम माल गुन्ना। माशाल्लाह जी, बिल्कुल जब मिला के पढ़ेंगे तो होगा। अच्छा अब आप बताइए कि बौद में कौन सी सिफात है? बौद बौद को क्या करेंगे? माशाल्लाह जवाब दानियाल भाई का दुरुस्त हो गया है, सुभान अल्लाह। अच्छा एक और सिफत पाई जाती है, शायद आप लोगों को बताया था मगर वो मुश्किल सिफत है तो दोहरा देते हैं, याद हो जाएगी। सिफत इस्तितालत। क्या? इस्तकौल यानी तवील होना, मुश्किल लफ्ज है ना, लंबा होना। भाई जब दोहरा लेंगे तो जैसे मुस्तालिया पढ़ लेते हैं तो ये भी इस्तकौलत। क्या कहेंगे? इस्तकौलत। सिफत इस्तकौलत। सिफत इस्तकौलत का मतलब है तवील होना। इसका जो मखरज है ना पूरे कुरान पाक में ये एक ही हर्फ है जिसका मखरज तवील होता है। क्या होता है? तवील, तवील लंबा होता है। उर्फ़ मद्दा की तरह इसको थोड़ा सा देर लगा के अदा करते हैं, कोई जल्दी पढ़ देते हैं तो वो जल्दी पढ़ने में इसका सही तलफ़ुज़ अदा होना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, इस चीज़ का खास ख्याल रखना है सिफत इस्तितालत का। आगे बढ़ते हैं, दानियाल भाई के हो गए 20 नंबर माशाल्लाह, टीम बी के हैं 0 नंबर, टीम ए के हैं 10 नंबर। आगे बढ़ते हैं टीम ए, बताइए रा पर ज़बर आने की वजह से रा को कैसे पढ़ेंगे? रा का मखरज बताइए, पहले रा का मखरज। ज़बान की नोक और मुकाबिल के तालु से अदा होता है। अच्छा, ज़बान की नोक इसमें शामिल होती है मगर, क्या कहें, ज़बान की नोक शामिल होती है मगर, अच्छा लिखा होता है कहीं कहीं जगहों पे ज़बान की नोक भी लिखा होता है, पर इसको कहेंगे क्या? दानियाल भाई आप क्या कहते हैं बताएं? ज़बान का किनारा और सिरा और रुबाई से सनाया तक जी, ज़बान का सिरा और किनारा और रुबाई से सनाया तक के मसूड़े। क्या करें, क्या आधे नंबर दें या क्या करें? हैं सैयद नियाल क्या करें? नंबर दे दें, पूरे नंबर दे दें। चले पूरे नंबर दे देते हैं टीम ए को। और अब आपने याद रखना है ज़बान का सिरा और किनारा और मुकाबिल का तालु। मुकाबिल का तालु क्या बनेगा? सनाया और रुबाई के मसूड़े। क्या? सनाया और रुबाई के मसूड़े। ठीक है, याद रहेगा।
चले अब बढ़ते हैं टीम बी की तरफ। बताइए हरकात को कैसे अदा करते हैं, बताइए मन्नान भाई। बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं। और रुफे मद्दा को कितना खींचना होता है? रुफे मद्दा को एक अलिफ यानी दो हरकात के बराबर। दोनों में क्या फर्क हुआ? मतलब रुफे मद्दा को खींचेंगे और जिस हरकात को नहीं खींचेंगे। जी हाँ माशाल्लाह, हरकात को बगैर खींचे अदा करते हैं और रुफे मद्दा को एक अलिफ खींच कर अदा करते हैं। आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह। और बा का मखरज बताएंगे टीम बी, टीम सी। दानियाल भाई बताइए। दोनों ओटों के तर हिस्से से। सुभान अल्लाह। आगे चलते हैं, लाम का मखरज है टीम ए की तरफ। लाम का मखरज बड़ा, जबान का किनारा और दवाहिक से सनाया तक के मसूलों से अदा होता है। जी हाँ, जबान का किनारा दवाहिक से सनाया तक के मसूलों से अदा होता है लाम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह, बड़ा ही सख्त मुकाबला हो रहा है। और इस वक्त टीम बी से सवाल है, बताइए नून का मखरज क्या है? जी मोहम्मद हसैन भाई, जबान में दो नून है, सोच लें। जबान का किनारा और अनियाब से सनाया तक के दांतों की जड़ों से। दांतों की जड़ों से, ठीक है, जड़ों से या मसूड़ों से, बात एक ही है, ठीक है। माशाल्लाह, जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। जबान का किनारा जब अनियाब से सनाया तक के मसूड़ों से लगे या उसकी जड़ों से लगे तो अदा होता है क्या? नून, नून। क्या अदा होता है? माशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं, अलिफ मद्दा, अलिफ से पहले जबर आ जाए, सब मिलकर बोले मद्दा। अच्छा ये बताइए मसालन, मीम का मखरज तो बहुत इजी है, हम आपसे दानियाल भाई सा का मखरज पूछते हैं। सा का मखरज बताएं, सा का क्या मखरज है? जबान का सिरा और ऊपर ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारों से। सोच लें। और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा सा कौन से हरूफ से ताल्लुक रखता है ये बताएंगे टीम ए। जी बताइए माइक में बताइए। उर्फ़े लिसविया, उर्फ़े लिसविया कितने हैं? तीन। कौन कौन से? सादल वो। सादल? अरे साइम भाई सही तरीके से बताएं, अच्छे तरीके से, आंखों को बंद नहीं करना, आंखें खोल के, आंखें खोल के। जी दोबारा बताएं। सा सीन स्वाद या सादल वो, क्या करें? कौन सा जवाब दुरुस्त माने? जासीन स्वाद। और आपसे गलती हो गई है, आपसे गलती हो गई है। ये है सा दाल वा, इसको रुफे लिसविया कहते हैं, गलती हो गई। और अब सवाल का जवाब जाएगा टीम बी की तरफ। टीम बी बताइए के मसलन यहाँ कौन सा कायदा लगता है? यार मन्नान भाई बताइए। और फिर यरमलून का कायदा होगा। कौन सा यरमलून? क्या यरमलून? इदगाम का कायदा सर। कौन सा इदगाम? इदगाम बहुत सारे होते हैं, पता है आपको? बहुत सारे इदगाम होते हैं। कौन सा? इदगाम शफवी होता है, इदगाम माल गुन्ना होता है, इदगाम बिला गुन्ना होता है, और इदगाम माल गुन्ना। जी तो यहाँ क्या कहेंगे? इदगाम माल गुन्ना। इदगाम माल गुन्ना, जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और बताइए वनसिया में हरकात, हरकात को सीन का मखरज पूछते हैं हम। हरकात तो बता चुके हैं, हरकात को बगैर खींचे बगैर झटके दिए मारूफ अदा करते हैं। आप पूछते हैं हम दानियाल भाई से सीन का मखरज। जबान की नोक और ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारों से। माशाल्लाह, सोच लें, बगैर सोचे जवाब दे रहे, हो सकता है गलती हो जाए। जी सही है। सोच लिया? जी। गलती नहीं होगी? हो सकती है ना, वैसे तो इंसान से हो सकती है गलती, मगर अभी आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, माशाल्लाह, वा नसिया। अच्छा सीन में कौन सी सिफात पाई जाती है? सीन। अब ये सवाल जा रहा है किसकी तरफ? टीम ए की तरफ। सीन में कौन सी सिफत पाई जाती है? और इसका जवाब आपने पहले भी दिया था, बताइए। उर्फ़े लिसविया नहीं। बोल, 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 बोल। टीम बी से, टीम ए से टीम बी की तरफ यही सवाल। सिफत या मुखारिज की तरफ? सिफत, सिफत। असलिया, वो तो मखरज उर्फ़े असलिया इसको कहते हैं, पर सिफत के लिहाज से क्या कहते हैं? सफीरिया। उर्फ़े सफीरिया कहते हैं। उर्फ़े सफीरिया कितने प्यारे बच्चे? तीन। तीन कौन कौन से? ज़ा, सीन, स्वाद। ज़ा, सीन, सौद। और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। आगे बढ़ते हैं टीम बी की तरफ। टीम ए का जवाब बी ने दिया, बी का जवाब खुद बताएंगे। बताइए या का मखरज क्या है? बताइए मन्नान भाई।
यहाँ का है ना, यहाँ जबान के दरमियान और तालू के दरमियान। सोच लें जी। सोच लिया जी। और जवाब दुरुस्त हो गया आपका। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। जबान के दरमियान और ऊपर तालू के दरमियान से या अदा होता है। कितने उर्फ अदा होते हैं यहाँ से? तीन। कौन कौन से? जीम, शीन, या। जीम, शीन, या। माशाल्लाह, आपने जवाब दुरुस्त दे दिया। और खा का मखरज बताने जा रहे हैं जल्दी से। है दानियाल भाई, बताइए। ऊपर वाले हिस्से से। अलग के ऊपर वाले हिस्से से बिल्कुल जवाब दुरुस्त हो गया। सैयद नियाल भाई, कितने पॉइंट हो चुके हैं? 30 नंबर है टीम ए के, 30 नंबर है टीम बी के, और 40 नंबर है दानियाल भाई के, टीम सी के। माशाल्लाह माशाल्लाह, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और लाम है, लाम पर है जज़्म। अच्छा, लाम को इस वक्त कितना हिलाएंगे, थोड़ा या ज़्यादा? ये टीम ए से सवाल है या किससे होगा? ए से। ए से दानियाल भाई, ख्वाब बता चुके माशाल्लाह। ए से जी, लाम को कितना हिलाएंगे, थोड़ा ज़्यादा या और ज़्यादा? जल्दी, थोड़ा थोड़ा। आप क्या कहते हैं, यही जवाब टीम बी से पूछा जाए? बहुत ज्यादा है? ज्यादा ज्यादा। टीम सी से हिलाएंगे नहीं, जब तक उर्फ़े कलकत्ता नहीं आएंगे। नहीं, नहीं, लाम को कैसे हिलाएंगे प्यारे बच्चों? लाम को तो हिलाना ही नहीं, लाम साकिन है, मगर लाम को नहीं हिलाना। इसका काफ का तो पूछा ही नहीं अभी हमने। लाम कलकला आ रहा है ना? नहीं, कलकला तो है ही नहीं प्यारे बच्चे, अभी साकिन नहीं है ना अभी, तो हमने हमने पूछा लाम साकिन है। लाम को क्या करेंगे, लाम को हिलाएंगे या थोड़ा ज्यादा नहीं हिलाएंगे? गलती होगी टीम ए से भी, बी से भी, और सी ने जवाब दे दिया। अब टीम ए वाला सवाल बी की तरफ गया, बी भी जवाब नहीं दे सकी, सी ने दे दिया। चले फिर दोबारा टीम बी की तरफ जाते हैं। खलकह, काफ का मखरज भी बताइए और कौन से रूप से ताल्लुक रखता है। जी बताइए हसनैन भाई। जबान की जड़। जबान की जड़ और तालू के नरम हिस्से से। और कौन से रूप से ताल्लुक रखता है काफ? शफफिया। ये टीम ए से पूछना चाहें जी, बताइए। हुरूफ़ लहविया। मगर जवाब आपने जवाब दुरुस्त दे दिया। आधा जवाब आपका, आधा जवाब इनका, जवाब दुरुस्त है माशाल्लाह जी। जैसे आपने जवाब तो दुरुस्त दिया काफ का, मगर किस ताल्लुक से रखता है यह आपने नहीं बताया, तो जवाब आधा हो गया। तो आधा जवाब हम, आधे पॉइंट देंगे टीम ए को और आधे पॉइंट आपको मिलेंगे जी। अब टीम बी से पूछेंगे, वफ की सूरत में हा को क्या करेंगे, साकिन करेंगे या क्या करेंगे, या कौन सा कायदा लगेगा? साकिन होगा ना। खलका। वफ बिल क्या होगा? वफ बिल इफ़्ज़ाल महल हा। ये तो पहले से ही हा है ना प्यारे बच्चे। अच्छा, वफ करेंगे जी। कोई और बताना चाहे? दानियाल भाई गलती हो रही है, जल्दी करना, गलती नहीं करना जी। टीम ए बताइए, जल्दी बताइए, बताइए, हाथ खड़ा किया है। वक्फ की वजह से हाँ से बदल लेंगे। वक्फ की वजह से हाँ से बदलेंगे, तो पहले ही हाँ है, हाँ की वजह से हाँ से कैसे बदलेंगे? हाँ, मध्य आर रिजाब का भी जवाब गलत है जी। उस्मान भाई क्या कहना चाह रहे हैं, उस्मान भाई से सुनते हैं। हाँ को साकिन कर देंगे। हाँ को साकिन कर देंगे, वक्फ बिल इस्कान कर देंगे। हा को खड़ी हरकत है तो क्या करें, खल कह साकिन ही करेंगे ना। हा को, हा को हा से कैसे बदले, बस हा ही रहेगा वो। तो गोल ता को हा से बदलते हैं। बदलते किससे, गोल ता आ जाए प्यारे बच्चों तो उसको हा से बदलते हैं। ठीक है, माशाल्लाह, गलती हुई है, कोई बात नहीं, कोशिश करनी है, सीखेंगे, इसी तरह बढ़ेंगे आगे। टीम बी की तरफ, ए की तरफ, बी का सी का सवाल जो है हमारा ए की तरफ गया था। कौला, काला कालिफ पुर होगा या बारिक, बताएंगे जल्दी टीम ए। टीम ए को एक्स्ट्रा नंबर भी मिल चुके हैं। जल्दी, मोटा पढ़ेंगे। मोटा पढ़ेंगे, क्यों मोटा पढ़ेंगे, क्या वजह क्या है, मोटा पढ़ने की वजह बताएं, फिर पता चलेगा कि मोटा तो होगा तो क्यों होगा, हो सकता है बारिक हो जी। जहन में आ रहा है, बोला। चले आप बता दीजिए बन्नान भाई। उर्फे मुस्ताली आ रहा है। उर्फे मुस्ताली आ रहा है, कहाँ आ रहा है, पहले बाद? अलिफ से पहले। अलिफ से पहले, इसलिए मोटा पढ़ेंगे। आधा जवाब आपका दुरुस्त है और आपका आधा जवाब आपका दुरुस्त है, आधे आधे पॉइंट मिलेंगे, पांच पांच पॉइंट माशाल्लाह जी। अभी बताइए, आपसे है सवाल, बताइए कौला,
लाम को पुर पढ़ेंगे बारिक। अब मुस्तालिया भी आ रहे हैं लाम को पुर करने, आप बताएं। बारिक पढ़ेंगे। आप क्या कह रहे हैं जी? पुर पढ़ेंगे। किसकी बात मानी जाए? दोनों आप टीम बी में हैं, मशवरा कर लें जल्दी से। हो गया मशवरा? जी मन्नान भाई क्या कहते हैं? इनका जवाब यानी हसनैन भाई का जवाब, बारिक पढ़ेंगे। जवाब दुरुस्त हो गया है, बारीक पड़ेंगे माशाल्लाह। मई यहील इज़ाम, मई में कौन सा कायदा लगता है? दानियाल भाई से सवाल है। मई यहील इज़ाम जल्दी से बताइए जवाब। नून का है या में क्या? इदगाम माल गुन्ना। इदगाम माल गुन्ना, सोच लिया आपने और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है प्यारे बच्चे। सुभानअल्लाह माशाल्लाह। और या को हा से मिलाकर पढ़ेंगे यहील। अच्छा ये बताइए हा की अदायगी कहाँ से होती है टीम ए? बताइए। अलग के बीच वाले हिस्से से। अलग का बीच वाला हिस्सा कौन सा होता है जी? क्या कहेंगे? ऊपर नीचे के दरमियान वाला। ऊपर नीचे के दरमियान वाला माशाल्लाह। ऊपर नीचे अलग का ऊपर वाला हिस्सा, एक नीचे वाला उसके दरमियान में जो है वो बीच वाला है। सुभानअल्लाह जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभानअल्लाह। और हरकात को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करते हैं। या को लाम से मिलाएंगे और लाम को कितना हिलाएंगे ये बताएंगे टीम बी। नहीं लाएंगे। नहीं लाएंगे थोड़ा सा ज्यादा? कितना? बिल्कुल भी पक्का? सोच लिया आपने? सोच लिया। और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभानअल्लाह। नहीं लाएंगे। आइन का मखरज बताएंगे। आइन बहुत इजी है, बताइए भाई। दानियाल भाई हलक के दरमियान वाले से। हलक के दरमियान वाले हिस्से से आइन अदा होता है। सुभानअल्लाह। सुभानअल्लाह। ये बताइए वा का मखरज क्या है? वा ये टीम ए से पूछा जाएगा। वा जल्दी माइक में बताएं, जल्दी बताइए टाइम कम है जी। प्यारे बच्चों याद नहीं आ रहा, टीम बी बताइए। जबान का सरा, सरा या सिरा? जबान का सिरा और ऊपर वाले दांतों के अंदरूनी जड़ से अदा हुआ। अंदरूनी हिस्से से जी? जड़ से जी। हसनैन भाई बताइए। जबान का सिरा और ऊपर नीचे दोनों नहीं, ऊपर वाले दांतों के अंदरूनी किनारों से। ऊपर नीचे या ऊपर वाले? सिर्फ ऊपर। सिर्फ ऊपर वाले। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभानअल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। किस हरूफ से ताल्लुक रखता है ये जल्दी बताइए टीम सी? वा किन हरूफ से ताल्लुक रखता है? हुरूफ़े लिसविया से। जवाब दुरुस्त हो गया है आपका भी माशाल्लाह। अलिफ से पहले वा आ गया है, अलिफ मोटा हो गया है बारीक। जल्दी बताएंगे टीम ए, टीम ए बताएगी। अलिफ को पुर पढ़ेंगे बारीक। फिर सवाल आपके पास आ गया है, जल्दी कुछ तो जवाब दे दें, हो सकता है कुछ तुक्का लग जाए सही हो जाए। मोटा। मोटा पढ़ेंगे? अच्छा मोटा क्यों पढ़ेंगे थोड़ा ये याद? अभी अभी आपकी बराबर वाली टीम ने जवाब भी दिया था इसका जी। बताइए उर्फे कलकला आ रहा है। उर्फे कलकला आ रहा है, जवाब गलत हो गया है। कलकला नहीं आ रहा जी। उर्फे मिस्तालिया है। मुस्तालिया या कलकला क्या करें? मुस्तालिया आ रहा है, उसके बाद अलिफ आ रहा है, इसलिए पुर पढ़ेंगे। हाँ जी हाँ, आधा जवाब आपका दुरुस्त है, आधा फिर आपका क्योंकि आपने मोटा बता दिया था। आपका भी आधा जवाब, आपका भी आधा जवाब दुरुस्त है। और आगे बढ़ते हैं। वह या रमीम जी हाँ का मखरज बताएंगे जल्दी से, बताइए टीम बी। अलग के नीचे वाले हिस्से। अलग के नीचे वाले हिस्से से माशाल्लाह। रमीम वफ करेंगे कौन सा कायदा लगेगा? दानियाल भाई मध्य आरिज होगा। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह जी। सैयद नियाल भाई कौन सी टीम आपकी आज की फातिह रही जरा बताइए। 55 पॉइंट्स हैं टीम ए के, 55 पॉइंट्स हैं टीम बी के और दानियाल भाई के हैं 70 पॉइंट्स। माशाल्लाह सुभानअल्लाह। टीम है टीम सी माशाल्लाह। दानियाल भाई ने आज के मदरसतुल मदीना ऑनलाइन के इस मुकाबले को जीत लिया है माशाल्लाह। जी और किस्मतरी चैनल के नाज़रीन तवज्जो के साथ सुन भी लिया था हमने, तवज्जो के साथ अब समझा भी है, तवज्जो के साथ पढ़ा भी है। अब आगे की जानिब बढ़ते हैं और कुछ कॉल्स को प्रोग्राम का हिस्सा बनाते हैं जी। जवाब चाहूँगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आज आपको मदरसाऊंगी, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की कोशिश करनी है इंशाल्लाह। मदरी चैनल हमारा मदरी चैनल आपका जवाब
दुरुस्त है, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने चांद के दो टुकड़े किए थे। नेक्स्ट कॉल। मैं खिलाड़ी मैं आज आपके सवाल का जवाब बताऊंगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किट मनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाल्लाह आपका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है, दुरुस्त है। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम अमना अफजाल है, मैं साहिवाल से बात कर रही हूँ। आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी। आपके सवाल का जवाब है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी फरमाइश है कि मुझे नात सुना दें। मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। जज़ाकअल्लाह खैरा। माशाल्लाह जी, इंशाअल्लाह करीम शामिल करने की कोशिश करेंगे अपने अगले सेगमेंट में। नेक्स्ट वन। से प्यारे प्यार सैनियाल भाई, आपके सवाल का जवाब ये है, हमारे प्यारे नबी अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के दो टुकड़े किए थे। नातखब भाई, आप मुझे ऐसा कलाम सुनाएं जिसमें इस वाक्य का जिक्र हो। सुभान अल्लाह, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के दो टुकड़े किए थे, ये आपका मौजजा है जी। नाथा भाई, उस्मान भाई, हुसैन भाई, कायद भाई और कौन है हमारे साथ? इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुद को फेर दिया, गए हुए दिन को असर किया, ये इशारों का ये ताबो गवा तुम्हारे लिए, तेरे सदके जाने जाना, तेरे कुर्बान जाना। इशारे चांद चीर दिया, माशाल्लाह हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मौजजे का जिक्र इस शेर में आ गया जी। प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन, आइए अपने सेगमेंट की तरफ दोबारा से आते हैं और अब अगले मरहले की तरफ बढ़ना है। आइए देखते हैं अगला मरहला हमारा कौन सा है। जी गारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदरी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं, सबक को पढ़ते हैं, मिलकर पढ़ते हैं, अच्छे अंदाज से पढ़ते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم ما شاء الله جی اب پڑھ کے سنانے کا مرحلہ ہے سنائیں گے کون جی سائیں بھائی سنائیں گے مزمل بھائی یا جی سنائیے منان بھائی وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم جلدی نہیں کرنا تھوڑا آرام سے بول مائک وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم ما شاء الله اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه Whoa.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم ما شاء الله أبرتين تلتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه मिस्टेक आपसे हो रही है एक तो लना की आपने जो है ना अली मद्दा एक्स्ट्रा कर देते और इसी तरह कौल मैं यहील एक अलिफ रखें तो उससे आपकी सांस भी वहाँ तक पहुँच जाएगी और आप पढ़ने में एक सांस में कामयाबी हो जाएगी माशाअल्लाह जी प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन हमारा पहला सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन इसके पांचों मरहले अपने इख्तिताम तक पहुंचे। पहला मरहला था तवज्जो के साथ, दूसरा मरहला था तवज्जो के साथ, तीसरा मरहला था तवज्जो के साथ और चौथा मरहला था तवज्जो के साथ सुनाना और पाँचवा मरहला था जी। पांचों मरहले अपने अख्ताम तक पहुँचे। अल्लाह पाक कारी साहब आपको बरकत अता फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको बार बार मीठा मीठा मदीना दिखाए और हज बैतुल्लाह की सआदतें अता फरमाए। आमीन जी। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। सेगमेंट का नाम है बच्चों की महफिल नाज। इस्लाम फॉर किड्स, फॉर किड्स, इस्लाम फॉर किड्स।
जी प्यारे बच्चों सेगमेंट शुरू हो चुका है, सेगमेंट शुरू हो चुका है बच्चों की बैग लेना, ये सेगमेंट शुरू हो चुका है। आइए इसमें पहले एक कलाम को शामिल करते हैं, फिर इंशाल्लाह मुकाबले की तरफ बढ़ेंगे। हुसैन भाई से कलाम सुनते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि गया माशाअल्लाह। हुसैन भाई से हमने कलाम सुना, अब अगले कलाम की तरफ बढ़ते हैं और हमारे अरहम भाई हमारे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे एक प्यारा सा कलाम सुनते हैं। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, क्या बताऊं कि क्या मदीना है, बस मेरा बताओ क्या बताओ
लौट के जाओ उसकी आँखों का नूर तो देखो उसकी आँखों का नूर तो देखो जिसका देखा माशाअल्लाह अरहम भाई से हमने कलाम सुना, क्या बताऊँ कि क्या मदीना है, बस मेरा मुद्दा मदीना है माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन, हमने दो कलाम शामिल कर लिए। अब अपने राउंड की तरफ बढ़ते हैं और पहले राउंड का आगाज़ करते हैं। ये बज़र राउंड है और इसमें करना कुछ यूँ होगा कि एक वर्ड मैं दूँगा, जिस टीम ने पहले बज़र बजाई वो ही वो शेर सुनाएगी, ऐसा शेर सुनाएगी जिसमें वो वर्ड आता हो, या तो शुरू में आता हो या फिर आखिर में आता हो, दरमियान में कहीं आता हो शेर में वर्ड। तो पहला वर्ड है, ये पहला सवाल है, तैयार हैं आप लोग? बजर बज रही है आप लोगों की, चेक कर लें। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, तैयार हैं आप लोग? जी। अरहम भाई तैयार हैं? कायद भाई तैयार हैं? माशाल्लाह। पहला वर्ड है सरदार, टीम ए। टीम ए फरमाते हैं ये दोनों हैं से माशाअल्लाह। टीम ए को मिल गया है एक नंबर, एक पॉइंट मिल गया है टीम ए को। अब अगला वर्ड जिससे आप लोगों ने शेर सुनाना है, वर्ड है दो गज, टीम ए। दूर रह मिल जाए दो गज़ ज़मीन
माशाल्लाह माशाल्लाह। अगला वर्ड टीम ए के हो गए हैं 2 पॉइंट्स। अरे माशाल्लाह 2 पॉइंट से शेर सुनाएंगे आप लोग। अगला वर्ड है ताज। टीम बी ताज माशाल्लाह माशाल्लाह। ताज वाले देख कर तेरा इमामा नूर का सर झुकाते हैं इलाही बोल बाला नूर का। माशाल्लाह। अगला वर्ड है देखते हैं कौन पहले बजर बजाता है। अगला जो आपने शेर सुनाना है वो इस वर्ड से सुनाना है। वर्ड है दुहाई। टीम ए दुहाई। जी दुहाई वर्ड है, जल्दी कीजिए, टाइमर शुरू होने वाला है। 5 4 3 मतलब है के महाशय ने गलत गलत शेर पढ़ लिया। दुहाई दुहाई। अच्छा इसी कलाम में आता है जो अभी आप शेर पढ़ने लगे थे, इसी कलाम में एक शेर में वर्ड आता है। जल्दी कीजिए, उस्मान भाई को आता है शेर, उस्मान भाई से ले लेंगे शेर। 5 4 3 2 1 जी उस्मान भाई आता है ना आपको, सुनाए सुनाए। बेकसों की आकब तेरी दुआई है जी, बेकसों की आकब तेरी दुआई है जी। कायद भाई को आ गया शेर, नंबर नहीं मिलेगा। को नशेमा पढ़े पढ़े नहीं है। ऐ बे कसो के आका अब तेरी दुहाई है सबने सबे तो गलत पढ़े आप सबने सफे सबने अब तो गलती हो गई आपसे। सबने सफे महशर में ललकार दिया हमको ऐ बे कसो के आका अब तेरी दुहाई है अल्लाह अल्लाह माशाल्लाह। अगला वर्ड दूर। टीम ए जी वो कमाल हुस्न हुजूर है के गुमान नक्श जगा नहीं यही खो यही फूल हार से दूर है यही शमा है के दुहा नहीं। सुभान अल्लाह। शेर तो आपने बहुत प्यारा सुनाया आला हज़रत रहमतुल्लाह ये लिखा। अब ये बताएं इसमें दूर कहाँ आता है। अच्छा यही फूल खार से दूर है, सॉरी माजरत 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 मेरी गलती है। माशाल्लाह। अगला आपको वर्ड देते हैं और वर्ड है नूर। टीम ए सुबह तौबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का सजका देने नूर का आया है तारा नूर का। सुभान अल्लाह। सुबह तौबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का माशाल्लाह। और इसी के साथ ये मुकाबला ख़त्म हुआ। विनर टीम है हमारी टीम ए माशाल्लाह। हुसैन भाई और कायद भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह आपने मुकाबले को जीत लिया है। अब आगे की जाने बढ़ते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और कायद भाई से एक प्यारा सा कलाम सुनते हैं। आले दिल किसको सुनाओ आपके होते हुए आले दिल किसको सुनाओ आपके होते हुए
दर पे किस के जाऊं आपके के जाऊं आपके होते हुए। सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह जी। कायद भाई से हमने कलाम सुना, कौन सा कलाम था? हाले दिल किसको सुनाऊं आपके होते हुए, माशाल्लाह। अब उस्मान भाई की तरफ बढ़ते हैं और उस्मान भाई से भी इनका कलाम सुनते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुस्तफ़ा ज़ाते अक्ता आप है, मुस्तफ़ा ज़ाते अक्ता आप है, मुस्तफ़ा ज़ाते अक्ता आप है, यकीन जिसको
मुस्तफा माशाल्लाह जी। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स पत्री चैनल के नाज़रीन, आपने देखा हमारा प्रोग्राम इस्लाम फॉर जी। हाँ, आपने हमारा आज का प्रोग्राम देखा इंशाअल्लाहुल करीम। ये कल प्रोग्राम इसी टाइमिंग पर इंशाअल्लाह आप कल मुलाहिज़ा कर सकेंगे, तो कल का प्रोग्राम भी आपने ज़रूर देखना है। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। सल्लू अलैल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखते रहिए किड्स मदनी चैनल। Islam for kids, Oh, bacho! Islam for kids, Oh, bacho! Islam for kids,